गुड मॉर्निंग एवरीवन। सुबह हो गई मामू। विराट की सुबह हो गई है और थोड़ी सी तबीयत ख़राब है, हल्की खांसी है अभी, तो वो उसके चेहरे से नज़र आ रहा है। तो मस्तियाँ तो कर रहा है विराट, तो आपको दिखाते हैं दिन भर की मस्तियाँ क्या क्या करते हैं। आज भी विराज को हल्की फुल्की खांसी है और हमने इसको दवाई भी दी, लेकिन खांसी अभी ठीक हुई नहीं है। तो आज हमने इसको जो है दालचीनी का पत्ता और लौंग इलायची इसका जूस जैसा बना के उसमें एक बूंद जो है शहद डाल के दिया है। तो तब से हल्की हमको ऐसा लग रहा है कि इसकी खांसी थोड़ा ठीक हुई है। स्टॉलर में बिठाते ही ये देखो, ये पॉलिथीन निकालता है, ये दबाता है और पता नहीं क्या क्या बोलता है अपनी भाषा में। अच्छा, बाबा ब्लैक शिप बोल रहे हो क्या आप? बाबा ब्लैक शिप बोल रहे हो? बता दो भाई, हमें भी बता दो आप क्या बोल रहे हो। अच्छा अच्छा, बाबा ब्लैक शिप बोल रहे हो और इसको काटता है। क्या कर रहे हो भैया आप? चिढ़ा रहे हो क्या हमको? चिढ़ा रहे हो हमको? ये विराज का काढ़ा है, विराज को एक काढ़ा पिलाया था और अभी विराज की मम्मा विराज की शिकायत कर रही हैं अजवाइन से, और इसके बाद विराज को हम सुलाने की कोशिश करते हैं। तो आप लोग इतना प्यार दे रहे हैं विराज जोशी ब्लॉग्स को, आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू वेरी मच एवरीवन। बाय बाय, गुड नाइट, लव यू ऑल, बाय।